हेलो दोस्तों, आ गया हूँ नई अपडेट लेकर के। यमुना एक्सप्रेसवे की अपॉर्चुनिटी जिसने मिस आउट करी वो पछताया, और अब दोबारा एक अपॉर्चुनिटी मैं लेके आया हूँ दोस्तों। मैं अपडेट देने वाला हूँ। यहाँ से 4 किलोमीटर पे आपका एयरपोर्ट रह जाता है दोस्तों, और हमारी सोसाइटी यहाँ से तकरीबन 5 किलोमीटर पे है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आप देख रहे हैं सेक्टर 28 जो कि यहाँ का इंडस्ट्रियल एरिया है। सेक्टर 28, 29, 30, 31, 32 एंड 33, ये 6 सेक्टर्स ऐसे हैं जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है। ये आखिरी सेक्टर आते हैं यमुना एक्सप्रेसवे के। उसके बाद यहाँ से 4 किलोमीटर से आपका नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ जाता है